आखिर क्यों 70 साल की उम्र पाने वाला इकाब 40 साल की उम्र में अपने पंख, नाखून और चोंच तोड़ देता है? दोस्तों, 40 साल की उम्र आते आते इकाब की चोंच टेढ़ी हो जाती है और पंख इतने भारी हो जाते हैं कि वो उड़ने के काबिल नहीं रहता और पैरों के नाखून जरूरत से ज्यादा बड़े हो जाते हैं जो किसी काम के नहीं रहते। इस हालत में इकाब के पास दो ऑप्शन होते हैं, या तो वो भूख से तड़प तड़प कर मर जाए या फिर अपनी जिंदगी के सबसे दर्दनाक पहलू को पार करे। इकाब चिटारों से मार मार कर अपनी चोंच को तोड़ देता है और पत्थरों से रगड़ कर अपने नाखून भी तोड़ लेता है। लगभग 3 माह बाद चोंच और नाखून नए आ जाते हैं, लेकिन अभी भी पंख उड़ने में साथ नहीं देते। तो इस हालत में इकाब अपने पंखों को भी नोच कर फेंक देता है। इतना दर्द, भूख और प्यास सहने के बाद ये फिर से नई उड़ान भरता है और 70 सालों तक जीता है।